नमस्कार दोस्तों। गर्मी के मौसम में बच्चों को सर्दी खांसी क्यों हो जाती है और यदि सर्दी खांसी बच्चों को हो जाती है तो हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हम सर्दी खांसी को ठीक कर सके। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर पुनीत द्विवेदी। मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूं और मैं वेलकम करता हूं आपका अपने इस चैनल चाइल्ड केयर विद आयुर्वेदा में। दोस्तों, गर्मियों में बच्चों को सर्दी खांसी होने का सबसे बड़ा कारण होता है टेम्परेचर में परिवर्तन होना। जब भी बच्चों को सर्दी और गर्म एक साथ होता है उस समय बच्चों को तुरंत सर्दी खांसी हो जाती है। जिस घर में एसी का प्रयोग हम लोग करते हैं तो वहां पर एसी से जब बच्चे एसी से निकलकर बाहर खेलने के लिए जाते हैं या बाहर घूमने जाते हैं और जब ठंड से एकदम गर्मी की तरफ बढ़ते हैं तो उस समय बच्चों को तुरंत सर्दी खांसी हो जाती है। इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि जब भी बच्चे बाहर खेलने जाएं और आपके घर में एसी या कूलर है तो पहले आप थोड़ी देर एसी या कूलर बंद कर दें 10 मिनट पहले और उसके बाद बच्चों को बाहर घूमने के लिए निकालें। इसी तरह से जब भी आप बाहर से घूमकर घर के अंदर आते हैं तो तुरंत एसी या कूलर ऑन नहीं करें, 5 से 10 मिनट का इंतजार करें और बॉडी को उस टेम्परेचर के अनुसार थोड़ा सा सूट होने दें, थोड़ा सा सूटेबल होने दें, उसके बाद ही एसी या कूलर ऑन करें। इससे बच्चों को सर्दी खांसी कभी भी नहीं होगी। ऐसा कई बार हमने देखा है कि जब बच्चे शाम के समय खेल कर आते हैं तो आने के तुरंत बाद बच्चों को एकदम पसीना आता रहता है, बच्चे गर्म रहते हैं और आकर तुरंत ठंडा फ्रिज का पानी निकाल कर पी लेते हैं और आप देखेंगे कि जब ऐसा बच्चे करते हैं तुरंत उनको सर्दी खांसी हो जाती है। तो जिस घर में एसी है या कूलर लगा हुआ है वहां पर एसी का टेम्परेचर हमेशा ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा ठंडा ना हो, बहुत ज्यादा लो टेम्परेचर करके भी ना रखें। एक सामान्य टेम्परेचर 22 से 25 डिग्री के बीच में एसी का टेम्परेचर रखें। इससे बच्चों को सर्दी खांसी नहीं होगी। कभी भी एसी के डायरेक्ट सामने या एसी के डायरेक्ट नीचे या कूलर के डायरेक्ट सीधे सामने छोटे छोटे बच्चों को नहीं सुलाना चाहिए, उससे भी बच्चे को सर्दी खांसी हो सकती है। तो आप दोस्तों ध्यान रखें कि गर्मियों में सर्दी खांसी होने का सबसे बड़ा जो रीजन रहता है वही यही होता है कि जब भी सर्द गर्म एक साथ होता है तो बच्चों को तुरंत सर्दी खांसी हो जाती है। तो इस सर्द गर्म को ही हमें रोकना है। ये जो ठंडा और गर्म का जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है इसी से हमें बच्चों को बचाना है। इसके अलावा दूसरा कारण है कि बच्चों को सर्दी खांसी होने का कि जिन बच्चों की इम्यूनिटी वीक होती है उनको भी गर्मियों में सर्दी और खांसी बार बार होती रहती है। ऐसा नहीं है कि उन बच्चों को केवल सर्दियों में ही सर्दी खांसी होगी। जिन बच्चों की इम्यून सिस्टम वीक है तो वो बार बार बीमार होते रहते हैं और बार बार उनको सर्दी और खांसी होती रहती है। तो ऐसे बच्चों की इम्यूनिटी आपको स्ट्रांग रखनी है। इम्यूनिटी बढ़ाने की आयुर्वेदिक औषधियां आप बच्चों को दे सकते हैं या इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जो फल आते हैं फल आप बच्चों को खिलाएं। ज्यादा से ज्यादा पानी बच्चों को पिलाते रहें जिससे कि बच्चों का शरीर हाइड्रेट रहे। बच्चे को खाली पेट बिल्कुल ना रहने दें, क्योंकि खाली पेट अगर रहेगा तो जितने भी वायरल डिसऑर्डर्स होते हैं, सर्दी जुकाम, ये और बढ़ेंगी और हावी होंगी। इसलिए जिन बच्चों को सर्दी जुकाम है, सर्दी खांसी है, इन बच्चों को पानी बार बार पिलाते रहें जिससे उनका शरीर हाइड्रेट रहे। उन बच्चों को फ्रूट्स खिलाते रहें जिससे उन बच्चों की इम्यून सिस्टम अच्छा रहे और ऐसे बच्चों को खाली पेट बिल्कुल ना रहने दें जिससे कि वायरस का प्रभाव ना बढ़े। ऐसे बच्चों को कुछ ना कुछ हमेशा खिला के रखें। खाली पेट कभी भी घर से बाहर बिल्कुल भी ना निकालें। बच्चों को सर्दी खांसी होने पर आप सीतोपलादी चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर भी बच्चों को दे सकते हैं। यदि बच्चा 6 महीने से छोटा है तो फिर आप बाल चतुर्भद्र चूर्ण को शहद में मिलाकर 1 चुटकी बाल चतुर्भद्र चूर्ण लेना है, उसको आप हनी में मिक्स करके बच्चे को चटा सकते हैं। इससे भी बच्चे की सर्दी खांसी में आराम मिलता है। और यदि बच्चा 1 साल से बड़ा है तो आप उसको सीतोपलादी चूर्ण 1 चुटकी या 2 चुटकी सीतोपलादी चूर्ण शहद में मिलाकर दिन में 2 से 3 बार बच्चों को दे सकते हैं। जब भी बच्चों को सर्दी खांसी हो तो उनको ठंडी चीजें बिल्कुल भी ना दें। इससे बच्चों को सर्दी खांसी ठीक जल्दी नहीं होगी। यदि बच्चे को सर्दी जुकाम है और बच्चा फ्रिज का पानी पी रहा है, ठंडे फल खा रहा है और आइसक्रीम खा रहा है तो आप देखेंगे कि सर्दी खांसी ठीक होने में समय लग जाएगा। इसलिए विशेष रूप से इस बात का जरूर ध्यान रखें कि औषधियों या दवाइयों के साथ साथ आप ठंडा पानी या ठंडी चीजें बच्चों को खाने के लिए बिल्कुल ना दें। बड़े बच्चों को आप विक्स अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि बच्चे की नाक बंद हो रही है, सीने में से सोते समय रात को आवाजें आ रही हैं, खड़खड़ की आवाज आ रही है और बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उसको नींद अच्छे से नहीं आ रही है, बच्चा नींद में से एकदम सोकर उठ जाता है, घबरा जाता है और बच्चे को कंटिन्यू सर्दी बनी हुई है,
या नाक बंद होने से उसको अच्छा नहीं लग रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप विक्स का प्रयोग भी कर सकते हैं। बड़े बच्चों के लिए विक्स का प्रयोग आप कर सकते हैं। उसकी चेस्ट पर, उसके बैक पर आप विक्स का अप्लाई कर सकते हैं। उसको आपको लगाने के बाद में मालिश नहीं करना है, आपको हल्के हाथ से केवल विक्स को उसको चेस्ट पर और बैक पर अप्लाई करना है। जो बच्चे छोटे हैं, छोटे बच्चों के लिए बेबी विक्स भी आता है, उसका भी प्रयोग आप बच्चों के चेस्ट पर और बैक पर कर सकते हैं, जिससे कि बच्चों का जो नाक बंद होना, उनको सर्दी जुकाम होना, उनको जड़कलाहट होना, उनको अच्छा नहीं लगना, बेचैनी होना, ये सारी चीजें बंद हो जाती है। क्योंकि दोस्तों जब भी आप देखेंगे कि सर्दी खांसी बच्चों को होती है तो उससे बच्चों की नाक बंद हो जाती है, और जब नाक बंद हो जाती है तो बच्चों को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, और जब सांस लेने में प्रॉब्लम होगी तो सीधी सी बात है कि बच्चे को बेचैनी सी महसूस होगी। तो उसके लिए हमें यही प्रयोग करना है कि हम विक्स का प्रयोग भी बच्चों के लिए कर सकते हैं, या हिमालय की जो बेबी विक्स आती है उसका भी प्रयोग आप बच्चों के लिए कर सकते हैं। कई पेरेंट्स होते हैं जो विक्स नहीं लगाना चाहते, तो उसके लिए आप देखेंगे कि सरसों का तेल आप गर्म करके बच्चों की छाती पर और पीठ पर लगा सकते हैं। थोड़ा सा सरसों का तेल आपको लेना है, उसको अच्छे से गर्म करना है, और जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए, मींस गुनगुना सरसों का तेल आप उसके चेस्ट पर और बैक पर हल्के हल्के हाथों से अप्लाई कर दीजिए। उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक और मिला लीजिए। इससे क्या होगा कि जो बच्चे की छाती में कफ जमा होता है वो कफ पिघल जाता है और बच्चे को बहुत उसमें आराम मिलता है। रात को सोते समय हल्दी वाला दूध भी बच्चों को आप दे सकते हैं, जिससे बच्चे को सर्दी खांसी में आराम मिलता है। खाने में मसालों का प्रयोग आप कर सकते हैं, जैसे दालचीनी, अदरक, लौंग, तुलसी, इनका प्रयोग करने से भी बच्चे की सर्दी और खांसी कम होती है। 5 से 6 तुलसी के पत्ते लीजिए, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लीजिए, 1 गिलास पानी में इसको अच्छे से उबाल लीजिए। जब वो पानी उबलते उबलते आधा रह जाए तो उसको छान कर रख लीजिए, और थोड़ा थोड़ा सा पानी दिन में 2 से 3 बार वही पानी बच्चे को पिलाइए। इससे भी बच्चे का कफ कम होता है और बच्चे को सर्दी खांसी में आराम मिलता है। ये उपाय भी आप अपने बच्चे के लिए जरूर कर सकते हैं। दोस्तों एक बात का और आप ध्यान रखें कि बच्चे हमेशा फिजिकली एक्टिव रहें। जितना बच्चे एक्टिव रहेंगे, बाहर खेलेंगे और जितनी एक्सरसाइज करेंगे, जितने मूवमेंट्स करेंगे, उतना बच्चा आपका फिट रहेगा, स्वस्थ रहेगा, क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी। ऐसे बच्चे जो इंडोर गेम्स हमेशा खेलते हैं, बाहर खेलने नहीं जाते, साइकिलिंग नहीं करते हैं और वॉक नहीं करते हैं, खेलते नहीं है, तो ऐसे बच्चों की इम्यूनिटी भी वीक होती है, जिससे भी बच्चों को सर्दी खांसी हो जाती है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि बच्चा आपका हमेशा फिजिकली एक्टिव रहे, जिससे कि बच्चे की सर्दी खांसी में तुरंत आराम मिलता है। और इन सब दवाइयों के साथ साथ यदि उसके बाद भी आपके बच्चे को सर्दी खांसी में आराम नहीं मिल रहा है, तो फिर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं या परामर्श ले सकते हैं, या आप अपने नजदीकी डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं, और उसके बाद फिर बच्चे का आगे का ट्रीटमेंट आप कंटिन्यू कर सकते हैं। जय आयुर्वेद।